অম্বুবাসী মেলালয় মাজত আর দুটা দিন বাইচুর নিশা আর হৈ বজাত হব অম্বুবাসী মহাযোগর প্রবৃতি। 23 জুনের পর 25 জুনলৈকে বন্ধ থাকিব মন্দিরের দ্বার। 26 জুনের নিত্য পূজার পাছত খুলি দিয়া হয় কামাখ্যা দ্বার। 26 জুনে না থাকিব VVIP VIP ব্যবস্থা। অম্বুবাসীর দিনকেটা পুয়া 5 বজার পর নিশা 9 বজালৈকে নীলাচল প্রবেশ করব পারিব ভক্ত। নীলাচললে আগমন ঘটিছে ইতিমধ্যে বিভিন্ন প্রান্তর পর অহা ভক্তসকল। অম্বুবাসীক লৈ পর্যটন বিভাগ আর জেলা প্রশাসনে ব্যাপক প্রস্তুতি চলাইছে। উল্লেখযোগ্য যে এবার সোনারাম খেলপথারের পরিবর্তে কামাখ্যা স্টেশনত হব অম্বুবাসীর শুভারম্ভণি। আর ইতিমধ্যে বহু সংখ্যক ভক্ত আছে, বিভিন্ন প্রান্তর ভক্তগণ আহিছে। আর অম্বুবাসী মেলা বলে কলে ভক্তর সমাগম দেখবলে পাওয়া যায় বিভিন্ন ঠাইর পর। এবার কিছু কম হব বলেও ইতিমধ্যে কোয়াই হয়েছে। আর আনহাতে আমি পুনরবার জানাম যে তাত সুরক্ষা ব্যবস্থা যথেষ্ট করা হয়েছে, শিবির সমূহের ব্যবস্থা করা হয়েছে, নিরাপত্তার বাবে 400 অধিক CCTV সেবা আগবা হয়েছে, স্কাউট গাইড থাকিব, NCC বহু সংখ্যক স্বেচ্ছাসেবক থাকিব, যান বাহন চলাচলের ক্ষেত্রে কিছু নিষেধাজ্ঞা থাকিব, বয়োজ্যেষ্ঠ লোক বিশেষভাবে সক্ষম লোক তথা জরুরি সেবার বাবে ফেরি কারোরও ব্যবস্থা থাকিব। গতিকে সকলখিনি প্রশাসনে ইতিমধ্যে চাইছে, চালি জারি চাইছে। আর বিশেষ সকলকে আকর্ষণ করব পরাক যখন বাবা আহে সেই সকল ইতিমধ্যে আহি উপস্থিত হয়েছে। অহা ইংরাজি 22 জুন তারিখে রাতে 2:30:42 যাত আমার এইবেলি অম্বুবাসী মহোৎসবর প্রবৃত্তি আরম্ভ হব। আর একাধিক ক্রমে আমার 23 তারিখ, 24 তারিখ আর 25 তারিখে আমার দেবলর দ্বার বন্ধ থাকিব। কিন্তু আমার পরম্পরাগতভাবে আমার অম্বুবাসী প্রবৃত্তির পিছত 3 দিনলৈকে দেবীর পূজা সেবা আদি বন্ধ থাকে। এইবেলিও একাধিক ক্রমে আমি 23 তারিখ, 24 তারিখ আর 25 তারিখে দেবলর দ্বার বন্ধ রাখিম। আর 26 জুন তারিখে রাতেপা আমার দেবী স্নান, নিত্যকর্ম আর আমার পূজা, দেবীর পূজার পিছত আমি তীর্থযাত্রীর কারণে দুয়ার মুক্তি করে দিম। আর সেইদিনাখন যেহেতু অম্বুবাসীর আমার রাতেপা মন্দির খোলা হব। অম্বুবাসীলৈ মাজত মাত্র আর দুটা দিন বাকি আছে। আর এতিয়া বিভিন্ন প্রান্তর যখন সাধু সন্ত আছে সেই সকল আহিবলে আরম্ভ করেছে শক্তিপীঠ কামাখ্যালৈ। কালি আহি উপস্থিত হয়েছেহি কিন্নর আখড়ার ভবানী মা, তেও আহি উপস্থিত হয়েছেহি। আর ইতিমধ্যে তেওঁক সাবলৈ বিভিন্ন প্রান্তর ভক্ত সকলো আহিছে। আর এই 3টা দিনত তেওঁলোকে কি সাধনা করে, কি শক্তি তন্ত্র মন্ত্র সাধনা করে তেওঁলোকে যি বিচারে সেইখিনি তেওঁলোকে লাভ করবলে কি ধরনের সক্ষম হয় আমি কথা পাতিম। জয় শ্রী মহাকাল, মে ভবানী মা, কিন্নর আখাড়ে কি মহামন্ত্রী और तंत्र साधक 51 तंत्र साधक के पीठाधीश्वर किन्नर अखाड़े से और महामंडलेश्वर हूँ मैं और नागा सन्यासी हूँ मैं तेरामणि से और हरिगिरि महाराज जी की शिष्य हूँ। तो मेरा यहाँ पे आना तो कहते हैं ना कि आदिकाल से थी मैं, जब तक 51 पीठ है वहाँ पे किन्नरों का ही बसेरा था, है और रहेगा, क्योंकि किन्नर सत्य है। जब हम राम को लोरी दिया, सीता को सदा सुहागन का वो गाया और बुद्ध का दान किन्नरों ने लिया, तो ये तो मेरा नाम काम है कि मैं स्वयं एक घिरे हूँ और जहाँ पे सत्य होगा वहाँ पे किन्नर होगा। आप वेदों को उठा के देख लीजिए तो यहाँ पे मेरे लिए कोई नया नहीं है, ये मेरे अपने परिवार है, ये मेरा अपना समाज है, ये संत हैं, हम किन्नर हैं। ये समाज के लिए अपना घर छोड़ा है, हमको समाज ने आपके लिए छोड़ा है। हम दुआ करने वाले लोग और 51 पीठ हमारे हैं और सनातन धर्म की पद्धति है। और यहाँ पे आना किसको अच्छा, माँ के पास बच्चों का आना किसको अच्छा लगेगा। इंसान का आप नर हो सकते हो, नारी हो सकते, किन्नर हो सकते, लेकिन आत्मा की माँ होती है और माँ का सबसे बड़ा स्वरूप कामाख्या। यहाँ पे आना सबको अच्छा लगता, अपना को सौभाग्यशाली समझता है। और जो हम यहाँ पे आके कर रहे वो आपके लिए कर रहे, साधु भी आपके लिए करता और किन्नर भी आपके लिए करते, क्योंकि धर्म से बढ़कर कोई जात नहीं है, धर्म से बढ़कर कोई देश नहीं है। धर्म बचेगा, देश बचेगा, देश बचेगा तो जात बचेगी, और जात बचेगी तो भाई बहन अपना पराया बचेगा और सभ्यताएं बचेंगी। पहले धर्म बचाओ, क्योंकि इस समय धर्म को बहुत जरूरत है अपने नौजवानों की। सत्य के साथ चलिए,
मौजूदा सरकार जो कर रही है सत्य के लिए ही कर रही है, क्योंकि किन्नर समाज हमेशा सत्य के लिए चाहा है, क्योंकि राम की लड़ाई हमने 2018 में करी थी, राम मंदिर के लिए हम हमेशा लड़े, क्योंकि राम को लोरी किन्नरों ने दी है। जब राम नाम सत्य तो किन्नर सत्य हो नहीं सकता। ये सत्य सनातन की जीत है कि आज किन्नर वही अपने मान सम्मान और स्वाभिमान से बैठा जो उसका स्वाभिमान था। आज देख लीजिए ना, कलयुग में हिजड़ा गली गली पिट रहा है और किन्नर जंगल में भी पूज रहा है। यह सत्य सनातन की जीत। बाकी जो जितने हैं मुझसे मेरे भाई हैं नित्यानंद जी, आप इनसे आगे की जितनी भी है, क्योंकि नौ की जिम्मेदारी है मेला लेके चलना, मैं तो नौ की बहन हूँ, जैसे भी होगा चलेगा। बाकी सुविधाएं हैं कि इन सुविधाएं नहीं है, और जो मुख्यमंत्री जो हमारे यहाँ के, वो मेरे को बहुत इज्जत करते हैं, एक एक संतों की इज्जत करते हैं। वो स्वयं नहीं आ पाते तो लेकिन एक एक से खबर भी पूछते कि संतों को कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। तो ऐसे मुख्यमंत्री ऐसे प्रधानमंत्री बहुत मुश्किल से पैदा होते हैं, तो इनों का हमें साथ देना है, समाज साथ दे रहा है, क्योंकि धर्म को जिताना, आज धर्म मौजूदा सरकार के साथ है। जय महाकाल। जिधर 12 साल साधन भजन का प्राप्ति लाभ मिलता है, ये मिथुन राशि में आद्रा नक्षत्र में अम्बवाची होता है। अम्ब शब्द का अर्थ है पानी और वाची का मतलब वर्ष। ये आंचलिक पोथा है, ये मेला नहीं है, ये साधन भजन का ऊर्जा पैदा करने का जगह है। इधर मेला का स्वरूप कहीं नहीं आना चाहिए, इधर ऊर्जा पैदा करने के लिए आना चाहिए।